चूसे हुए आम के जैसे गाने क्यों गा रहा है? श्री रामचंद्र जी महाराज के बड़े दरबार में विभीषण ने ताना मारा, ऐ बजरंगी, क्या तेरे मन में भी राम है? हनुमान जी ने श्री राम का नाम लिया और सीना फाड़ा, बोले ले दे जय श्री राम। जंग को जीतने के लिए लड़ना पड़ा, लेकिन मैं वो हूं जो बिना लड़े ही जीत जाता। किसी और से पंगा लिया होता तो ठीक था, लेकिन शक्ति से पंगा लेके तूने गलत किया। मैं मारता कम हूं और घसीटता ज्यादा, उल्टा टांग कर मारूंगा। DJ Abhishek Ram. राम के नाम का रस चाहिए, Remixed by DJ Abhishek Ram. Remixed by DJ Abhishek Ram. Remixed by DJ Abhishek Ram.